पशु पक्षी। भगवान ने इंसान बनाया, फिर पशु पक्षी से इस प्रकृति को सजाया। क्या खूब चित्रकारी की। पशु पक्षी पर रंगों को काट दिया, जमीन पर संतुलित किया। संसार हमारा भिन्न भिन्न पशु पक्षी द्वारा। पशु पक्षी है मित्र हमारे, बहुत कुछ हमको मिलता उनके द्वारे। दूध से हमको ताकतवर बनाते, ऊन से हमको ठंड से बचाते। कुत्ता, बिल्ली, कौवा, गाय, पशु पक्षी की रक्षा करना है हमको। दुनिया की इस सुंदरता को बचाना हम सबको। इनसे जीवन में है खुशहाली, इनके बगैर ये जीवन है खाली। सिंह हमारे नाचे, गाय, चीता, हाथी, बंदर रहते सब जंगल के अंदर।